नमस्कार मेरे प्रिय आत्मजनों, मैं योग आचार्य पवन यूट्यूब चैनल में बताई गई सभी आयुर्वेदिक औषधियाँ जिनका आधार महर्षि वाग्भट जी के द्वारा लिखित पुस्तक अष्टांग हृदयम है। महर्षि वाग्भट जी कहते थे कि इस पृथ्वी पर अगर कोई सबसे बड़ा औषधालय है तो वो केवल आपका अपना रसोई है, आपका अपना किचन है। तो आज से हम अपने किचन के द्वारा ही अपनी बीमारियों को कैसे ठीक करेंगे यह जानेंगे इस YouTube चैनल के माध्यम से। आज मैं आपके लिए बताने जा रहा हूँ, अगर किसी को इनमें से कोई परेशानी है जैसे बुखार, गले में खराश, खांसी, जुखाम या सांस लेने में दिक्कत, इन सभी परेशानी हैं तो उसका उपचार हम अपने रसोई से कैसे कर सकते हैं। औषधि इस प्रकार है। सर्वप्रथम आप गिलोय का चूर्ण लें आधा चम्मच, हल्दी का चूर्ण आधा चम्मच, सौंठ का चूर्ण आधा चम्मच, पीपली का चूर्ण आधा चम्मच, दालचीनी आधा चम्मच, काली मिर्च 5 दाने, तुलसी के पत्ते 10। इन सभी को लगभग 2 गिलास पानी में उबाल लें। उबालने के बाद जब यह पानी लगभग अपने प्रारंभिक पानी का 1/4 भाग चौथाई रह जाए तब इसको आप नीचे उतार लें। उसके बाद इस पानी को, अब ये आपका क्वाथ बनकर तैयार हो गया है। इस क्वाथ में, इस काढ़े में आपको अपने स्वादानुसार या तो देसी खांड मिला लें या धागे वाली मिश्री या इसमें गुड़ मिला सकते हैं। अब इसको आप दिन में 3 बार पिए, सुबह, दोपहर और शाम। ध्यान रखें, यदि आपको बुखार नहीं है तो कृपया करके इसमें गिलोय का चूर्ण ना मिलाएं। यह जो भी औषधि आपको बताई गई है यह एक वयस्क व्यक्ति के अनुसार बताई गई है। अगर यही परेशानी किसी बच्चे को है तो कृपया करके इनकी मात्रा का ध्यान रखें। धन्यवाद।